अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या नाम है आपका? मोहम्मद अहमद आपका? आरिफ आपका? अब्दुल अहद तीनों भाई हो? नो ही इज माय कजिन वी टू आर ब्रदर्स एंड ही टू अच्छा, आप लग भी रही हैं दोनों ब्रदर्स माशाल्लाह। मुझे बताएं कि आप दोनों कौन सी क्लास में हैं तीनों? ही इज इन ग्रेड 4 आप अपना बताओ ना कैन ही टॉक बाय हिमसेल्फ? या ओके गुड। आप आई एम इन ग्रेड 6 यू आर इन ग्रेड 6 एंड यू? ग्रेड 2 ग्रेड 2। और आप? ग्रेड 5 ग्रेड 5। कहाँ से आए हैं आप? लाहौर से हैं? कराची से लाहौर आए कराची से लाहौर आए हैं। कैसा लग रहा है आपको कराची से लाहौर आकर? बहुत अच्छा लगा है ठीक है। आर यू फ्रॉम लाहौर? नो वी आर फ्रॉम सऊदी अरेबिया सऊदी अरेबिया। अच्छा, तो मुझे बताएं कि पाकिस्तान के लोग कैसे हैं? दे आर वेरी गुड आर दे नाइस? या वेरी गुड। आपको कैसे लगे? गुड आप मुझे बताएं कि आप दोनों इतने क्यूट कैसे हैं? आई डोंट नो अच्छा, आई डोंट नो। अच्छा, आप कराची से जब आए हैं तो कराची के लोगों को तो समंदर बड़ा पसंद होता है, हवाएं भी। तो यहाँ पे तो हवाएं नहीं चलती। कोई बात नहीं फिर भी लाहौर साफ सुथरा और क्लीन है ठीक है, तो आप मुझे बताइए आपको कैसे होस्ट कर रहे हैं? अच्छा होस्ट कर रहे हैं? जी क्या क्या कहाँ कहाँ लेके गए हैं आपको? हम लोग मॉल गए बहुत सारे ठीक है। और पार्क गए वैसे तो आप खुद भी गेस्ट ही हैं ना। आप किसके यहाँ रुके हुए हैं? इन आवर ओन हाउस इन लाहौर अच्छा, लाहौर में रहते हैं। ठीक है। कितने वेकेशंस पे आते हैं आप लोग? या चलिए, आपसे हमारा क्वेश्चन है कि विच गेम इज़ द मोस्ट फेमस गेम इन द वर्ल्ड? GTA 5 GTA 5 कि जो गेम बहुत ज़्यादा फेमस भी है और खेली भी बहुत ज़्यादा जाती है। गेम मोबाइल गेम्स नो नो नो, मोबाइल नहीं, इट्स अ फिजिकल गेम। फुटबॉल क्रिकेट फुटबॉल इधर आइए ज़रा, आप बताएं आपका नाम क्या है? इधर आइए जल्दी से। आपका नाम क्या है? व्हाट इज़ योर नेम? मोहम्मद अशरफ अच्छा, मुझे बताएं कि आप कहाँ से आई हैं? डोडिया सऊदीया से आएंगी। आपकी बहन है छोटी? we three are brothers अच्छा, ये भी भाई है। अच्छा, he looks like a girl। no but he is a boy ठीक है, चलें आप तीनों मुझे बताएं कि आप तीनों के अंदर क्या हिडन टैलेंट है जो आप सुना सकते हैं। कैन यू गाइस सिंग अ सॉन्ग? I can cow sound अच्छा, आप काव साउंड मतलब साउंड निकाल सकते हैं। करें। कहाँ से सीखा आपने? my talent meow बहुत ही अच्छी कैट है। गला ख़राब हुआ है कैट का। I don't have any talent I can play good cricket अच्छा, आपको हु इज़ योर फेवरेट क्रिकेटर? Babar Azam बाबर आजम। लेकिन मोस्ट ऑफ द पीपल आर वेरी डिसअपॉइंटेड I am विद बाबर आजम। यू आर डिसअपॉइंटेड? I don't want him to be captain. Me, I love Australia. लव ऑस्ट्रेलिया। अच्छा, Because Australia has won 6 trophies. ठीक है। तो अभी आप वैसे लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद, लड़कों को स्पेशली बॉयज़ को विराट कोहली बहुत पसंद होता है। No, Shaheen. आपको पसंद है? No, आपको कौन से क्रिकेटर अच्छे लगते हैं? Shaheen Shafridi. ठीक है, छोटे छोटे बच्चों को सब पता है। चलें, थैंक यू वेरी मच। इन्जॉय करें आप लोग। थैंक यू व्यूअर्स। आई होप आपने बच्चों की बात सुनी होगी, इन्होंने बहुत इन्जॉय किया है, कर रहे हैं और क्रिकेटर्स भी अपने बता दिए हैं। चलें, कोई बात नहीं, अगर आप डिसअपॉइंट हो भी गए हैं, आई होप शायद पाकिस्तानी क्रिकेटर्स को यहाँ से जो है वो थोड़ी सी मिल जाए मोटिवेशन कि बच्चे चाहते हैं कि आप ठीक हो जाएं लेकिन आप ठीक नहीं हो पा रहे हैं।